अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। आज हमारे दोस्त के घर एक बॉनफायर पार्टी थी। तो क्या होना था, हम पहुंच गए तैयार होकर। कहीं पर मुफ्ता और हम लोग ना जाए, ऐसा तो कभी होने नहीं देंगे। आहिस्ता आहिस्ता हमने अपने कपड़े इकट्ठे किए और हम बड़ी मुश्किल से जादू मंत्र करके तैयार हुए थे, लेकिन गाड़ी वाले कुत्ते ने हमारी बेइज्जती कर दी। पहली फुर्सत में निकल। जल्दी जल्दी हम अपने 150 वाले जूते पहनकर तैयार होकर रवाना हो गए। तो हमें फिर याद आया कि मैंने अपने 3 दोस्तों को भी बुलाना था, तो मैं उनकी तरफ रवाना हो गया। तो खुशखबरी ये हुई कि वो मेरी तरफ ही आ रहे। तो फिर हमने ज़रा भी देर नहीं की, हम फ़ौरन ही रवाना हुए पार्टी पॉइंट पे। अस्सलामुअलैकुम। अब बेटा मौज कर दी। यहाँ क्या बॉन फायर करना है, क्या करना है की वजह से जल जाएगा। दिखाओ, मैं नहीं पीता। गजब बेइज्जती है। वो सारे पैसे इस आग ने वसूल कर लिए, क्योंकि पहले भी हमें बहुत ठंड लग रही थी, तो मज़ा ही आ क्या गया। बात है सर। राजा मरना तेरे को डर नहीं लगता? तुमसे ना हो पाएगा। है यार, जलाओ तो ना कुत्तों। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। हाय मजे फिर वो मजे। लम्हा आ गया जिसका मुझे बेसब्री से इंतजार था। जो मर्जी कह लो, लेकिन हमारे मल्ली की खुसरी ने टिक्के बड़े मजे के बनाए थे। खा के स्वाद ही आ गया। खाते ही मेरा नेचुरल रिएक्शन यही ओरिजिनल था, जो आप लोग अभी देखेंगे। फिर मेरी जान जाने जहां चाय का एक घूंट भरते ही मैं अर्श पर पहुंच गया। आय हाय। फिर उसके बाद शुरू हुआ असली कंजर खाना। देखा आपने लापरवाही का नतीजा। सो यहीं पर हम व्लॉग एंड करते हैं। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। फिर अगले व्लॉग में मिलेंगे। सायोनारा।